राम राम मेरे सारे बहन भाइयों ने। माता रानी का भजन है, पसंद आओ तो लाइक करियो, शेयर करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट करके जरूर बताइयो कैसा लगा मेरा भजन। माँ मैंने बता देरी मेरी क्यों कर कटे बीमारी। माँ मैंने बता देरी मेरी क्यों कर कटे हरी। बारह कन्या 16 बूढ़ी बेटी घरा बुलाइए। 12 कन्या 16 बूढ़ी बेटी घरा बुलाइए। उनके चरण धोलिए बेटी फिर भोजन करवाइए। उनके चरण धोलिए बेटी फिर भोजन करवाइए। तेरी नस नस खुल जाए, तेरी नस नस खुल जाए, तेरी कट जाएगी बीमारी। तेरी नस नस खुल जाए, तेरी कट जाएगी बीमारी। माँ मैंने बता देरी मेरी क्यों कर कटे बीमारी। सारा कुण बाकर लड़ाई कोई न जी बोलेरी। सारा कुण बाकर लड़ाई कोई न राजी बोलेरी। कमा कमा छकली सुमा घर में बरकत को न्यारी। कमा कमा के छकली सुमा घर में बरकत को न्यारी। माँ मैंने बता देरी मारी कड़े गई साहूकारी। माँ मैंने बता देरी मारी कड़े गई साहूकारी। माँ मैंने बता देरी मेरी क्यों कर कटे बीमारी। 10 नुआ की करे कमाई 10 माही सकाडिए। 10 नुआ की करे कमाई 10 ही सकाडिए। गरीबा के घर जाके बेटी उनके दुखड़े बाटिए। के घर जाके बेटी उनके दुखड़े बाटिए। तेरा टोटा बाजे थारिया जगी साहूकारी। तेरा टोटा भाजे थारिया जगी साहूकारी। माँ मैंने बता देरी मेरी क्यों कर कटे हरी। सास ननद जेठानी ते तू मत नाक चढ़ाइए। जय तेरे घर आ जाए बेटी हंसे हंसे के बतलाइए। जय तेरे घर में आ जाए बेटी हंसे हंसे रहिए। तू ध्यान हरी में लाले बण माता की तू प्यारी। तू ध्यान हरी में ले बण माता की तू प्यारी।
बता दे रही मेरी क्यों कर कट बीमारी। छठ बहने आवन नवराते बेटी मान घर बुलाइए। छठ महीने आवे नवराते मान घर बुल ये मान घर बुलाइए। ध्वजा नारियल पान सुपारी माँ की भेंट चढ़ा हे। ध्वजा नारियल पान सुपारी माँ की भेंट चढ़ाई। ये माँ दर्शन देगी ये माँ दर्शन देगी ये तेरी बेपता कट जा सारी। माँ दर्शन देगी ये तेरी बेपता कट जा सारी। माँ मन बता दे रही